देखते हैं भाई कब छोड़ेगा। हेलो, वेलकम बैक। तो कैसे हो आप सभी लोग, स्वागत करता हूँ सबका नई वीडियो में। मेरा नाम है शौर्य और आप देख रहे हैं अननोन एक्सप्लोरर। 2 सड़कें तक जाएंगे राउंड मारने, थोड़ा बैठ के आते हैं उधर तक। काफ़ी टाइम बाद निकला भाई, शाम को ठंड होनी शुरू हो चुकी है और पहनी हुई मैंने सिंगल स्वेट शर्ट है भाई। ये बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है अभी तो। बाकी यार बाइक एक नंबर चमका के रखी है अनिल भाई ने, फुल चमका के रखता है भाई हमेशा। और मेरी बाइक का टायर देखो क्या लग रहा है यार, फुल बड़ा टायर। बाकी लाइट लगती है मेरी बाइक की हर कुछ यार बैक से। तो सीधे R15 ये भी रिसेंट ले गया भाई, 3 दिन ही हुए लेने। तो मैं ही गया था पर यार मेरे पास हेलमेट नहीं था यार, जिसमें कैमरा माउंट कर सकूँ। बिकॉज जो मेरा हेलमेट था वो मेरा छोटा भाई लेके जा चुका था और मेरे पास था नहीं कोई हेलमेट। सो मैं एक हेलमेट भी परचेज़ करके ले गया नया एक्सोर का। और तो व्लॉग मेरा बन नहीं पाया यार, वो मेन बात वो थी। अब नेक्स्ट टाइम जब जाएंगे या इस पर बनाऊँगा एक सेपरेट व्लॉग, वो दिखाता हूँ सबको मैं फिर। भाई 390 का तो पंच यार। भाई आती है उड़ती उड़ती यार। ये डेंजर ही जाती है भाई, डेंजर। देखते हैं भाई कब छोड़ेगा। भाई क्या लग रही है भाई के भाई। रेडी टू रेस, शिट, नाइस। भाई ब्लाइंड कर पे नहीं यार, थोड़ा डर लग रहा है क्या ब्लाइंड कर पे तो। रही मेरी बाइक और आगे रही R15 V4। यो गाइस,
भाई ऐसे ठंड लग रही है, बाइक भगाते हुए ठंड नहीं लग रही बिल्कुल भी। भाई बहुत गर्म। बट बैकफायर मार रही है सिंपल एग्जॉस्ट के साथ भी, अपने स्टॉक एग्जॉस्ट के साथ। भाई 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 अलग ही लेवल का फन भाई। भाई बजरी बजरी पड़ी है पूरे रास्ते में यार। जो अपना स्पॉट है बिछाने वगैरह का, वहाँ देख बजरी देखिए, यहाँ पे भी कैसे बिछा देगा कई मोड़ों पे। हाँ इसके बाद अंधेरा हो जाएगा। मिल जाए आपसे ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। हम चले इसके बाद घर को। सो बाय।